आ आ आ अच्छा, अरे ये छींक थी या रॉकेट लॉन्च। अरे दोस्तों, मैं हूँ गोलू टीचर। आज हम जानेंगे कि हमें छींक क्यों आती है। हमारी नाक होती है एक सुपर सिक्योरिटी गार्ड। जब धूल, स्मोक या जर्म्स आते हैं, नाक चिल्लाती है अरे भाई बाहर निकालो इसको। नाक सीधा फोन करता है दिमाग को। ब्रेन बोलता है प्रॉब्लम आ गई, ओके प्रेस द स्नीज बटन, और फिर फुल पावर छींक। इतनी तेज कि हवा साइकिल से भी फास्ट निकलती है। कुछ लोग धूप देकर छींक मार देते हैं, इसे कहते हैं सन स्नीजिंग, मतलब धूप बोलती है आचू। लेकिन दोस्तों, छींक आए तो हाथ या टिश्यू जरूर यूज किया करो, वरना जर्म्स बोलेंगे पार्टी टाइम। याद रखो, छींक कोई प्रॉब्लम नहीं, ये बॉडी का ऑटो क्लीन सिस्टम है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर